Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make. हेलो माय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं ये सैमसंग गैलेक्सी वॉच का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू लेके आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं शुरू से। तो इसे हमने ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से, और ये देखिए ये है इसका बिल। इसे हमने पहले खोला था क्योंकि प्रोडक्ट तो चेक करना ही होता है। तो चलिए इसकी जो बबल रैप है उसे हटा के देखते हैं। तो इसका जो पैकेजिंग है कुछ इस तरह लिखा हुआ है, गैलेक्सी वॉच 4.6 cm। और मैं एक बारी ये बॉक्स को चारों ओर से दिखा देती हूँ। मैं इसमें जो भी चीज़ लिखा हुआ है बिल्कुल भी पढ़ के नहीं सुनाऊंगी, क्योंकि इतना सब पढ़ने के बाद वीडियो जो है बहुत ही बोरिंग हो जाती है। मैं इसकी जो फीचर्स और डिटेल्स समझाते जाऊंगी, आप बस वीडियो को एंड तक देखिए। फ्रेंड्स, यहाँ मंथ एंड ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग जो लिखा हुआ है वो दिसंबर 2018 है। इसे हम दिसंबर लास्ट वीक में ऑर्डर किए थे, जो कि आने में 15 डेज समथिंग लगा। तो अभी लास्ट वीक ही हमें हम ये रिसीव किए हैं। तो चलिए अभी बॉक्स को खोल लेते हैं। तो बॉक्स खोलते ही हमें ये ब्यूटीफुल सी सुंदर सी वॉच दिखने को मिलती है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बड़ा वाला साइज है 1.3 इंचेस की। इसकी एक छोटा वाला साइज़ भी आता है। तो अभी हम बॉक्स के अंदर देख लेते हैं कि कौन सी बेसिक एक्सेसरीज हमें बॉक्स के अंदर मिलता है। तो ये है चार्जिंग केबल, और यहाँ है वायरलेस चार्जर। इसके पीछे आप वो केबल को लगा के रिचार्ज कर सकते हो। और यहाँ है एक एक्स्ट्रा स्ट्रैप। ये देखिए, जैसे कि सबकी जो रिस्ट की साइज़ सेम नहीं होती, तो ये अपने साइज़ के अकॉर्डिंग ये स्ट्रैप यूज़ कर सकते हो। ये है वारंटी कार्ड। और अभी देख लेते हैं घड़ी। आप देख सकते हो कितनी ब्यूटीफुल वॉच है, और इसके चारों साइड स्टेनलेस स्टील डायल है। हमने ऑन कर लिया है वॉच को, और इसे हम थोड़ा इसका जो सेटिंग है उसे एडजस्ट कर लेते हैं। अभी थोड़ा सा टाइम लग रहा है इसे ऑन होने में, क्योंकि हम फर्स्ट टाइम ही इसे ऑन कर रहे हैं। और ये हो गई हमारी स्मार्ट वॉच ऑन। इसे हम सबसे पहले वाईफाई के साथ कनेक्ट कर लेंगे और टाइम जो है वो सेट कर लेंगे। आप देख सकते हो ये स्मार्ट वॉच है, और इसे हमने अपने एंड्रॉयड के साथ भी कनेक्ट कर लिया है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो इसकी जो रोटेटिंग डायल है, ये आप मेनू के साथ ऐसे नेविगेट करके मेन्यू में सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन वगैरह इसमें दिया हुआ है। फ्रेंड्स, एंड्रॉयड को वॉच के साथ कनेक्ट करते ही एक फ़ोन कॉल आ रहा है, जो कि आप एंड्रॉयड का कॉल यहाँ भी रिसीव कर सकते हो।
और ये रहे हमारे एंड्रॉयड के सारे ऑप्शंस आ गए हैं हमारी वॉच में। ये देखिए हम यहाँ दिखा रहे हैं एक-एक करके सारे ऑप्शंस जो कि हमारे एंड्रॉयड में हैं। अभी हम ये बैंड को खोल के देख लेते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ये बैंड की साइज़ जो है वो 22 mm की है और मैंने पहले दिखाया था कि इसमें एक्स्ट्रा स्ट्रैप भी है जो कि आप अपने रिस्ट के साइज़ के अकॉर्डिंग लगा सकते हो। यहाँ है सेंसर जो कि हम अपना हार्ट रेट मॉनिटर कर सकते हैं। एक साइड आप देख सकते हो 2 बटन्स हैं। यहाँ स्पीकर और माइक्रोफोन भी है। चलिए अभी इसे पहन के देखते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो इसकी जो ये बैंड की साइज़ जो है काफ़ी बड़ा है, यानी कि ये 22 mm की है और इसके साथ छोटा वाला स्ट्रैप भी दिया हुआ है। आप अपने रिस्ट के अकॉर्डिंग उसे एडजस्ट कर सकते हो, लगा सकते हो। फ्रेंड्स, इसकी जो बैटरी है वो 472 mAh की है और इसकी जो स्टोरेज है 4 GB की है और इसमें जो मिलता है 768 MB रैम मिलता है। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की स्मार्ट वॉच की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। मुझे तो ये घड़ी बहुत पसंद आई। आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपको ये प्रोडक्ट रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। मैं जितना जल्दी हो सके आंसर देने की कोशिश करूँगी। फ्रेंड्स, वॉच की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग। Every single day